हेलो एवरीवन, दिस इज सलमान फिरोज। आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में जी हम आपको मिलवाएंगे हमारे एक पेशेंट से। इनका नाम है आसिफ जुल्फ़कार। इनकी उम्र 40 साल है और ये गुलबर्ग से हमारे पास तशरीफ़ लाए हैं। ये लो बैक पेन थी इनको, सायाटिका जिसको कहते हैं, और इनकी राइट साइड में काफ़ी सवेर पेन जा रही थी नी तक। और जब ये पहली दफ़ा हमारे पास आए थे तो ये काफ़ी मुश्किल से, इन्हें चलने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत थी, ज़रा बड़ी मुश्किल से चल रहे थे। तो आज इनका लास्ट डे है। इसी तरह पूछते हैं कि इस ट्रीटमेंट के प्रोसेस में इनकी तबीयत कैसी है और आपको तरह इनकी ट्रीटमेंट दिखाते हैं आज का लास्ट सेशन। जी जनाब आसिफ साहब, जी अपना बताएं क्या तबीयत थी? जी अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के मुझे काफ़ी ज़्यादा जो है ना बेनिफिट्स मिले हैं, क्योंकि जैसे हॉस्पिटल में मैंने MRI करवाई, एक्सरे करवाए, उन्होंने मुझे ऑपरेट का बता दिया था। ठीक है कि ये ऑपरेट करवाएं, पहले इंजेक्शन लगाएंगे, अगर उससे फ़र्क ना पड़ा तो हम आपका ऑपरेट करेंगे। तो उसके बाद जब ये आपकी वीडियो देखी, आपके लिंक भेजे, हमारे एक सऊदीया से रिलेटिव हैं, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर आए तो फर्स्ट डे ही मुझे जो है ना काफ़ी रिलैक्स फील हुआ। फिर उसके बाद ये 7 सेशन के बाद अब मैं काफ़ी कंफर्टेबल फ़ील कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे तो वाशरूम जाते हुए भी बहुत ज़्यादा पेन फील हो रही थी, और मैं उठ के जब जाता था और वापस आने की हिम्मत नहीं होती थी मेरी। तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी गेन कर गया हूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह तो इससे बहुत बेहतरी आई है। तो वो जो हम आपको एक्सरसाइज वगैरह बता रहे हैं वो आप कर रहे हैं प्रॉपर? जी अल्हम्दुलिल्लाह, वो एक्सरसाइज से काफ़ी मेरे मसल जो वीक से वो काफ़ी अच्छे हो गए हैं, पावरफुल हो गए। इसमें किसी किस्म की मेडिकेशन नहीं, मेडिसिन आपने शुरू दिन से ये बोला कि मेडिसिन आपने कोई नहीं लेनी है, और ना ही मैंने ली है। जस्ट पैनाडोल, वो कोई फीवर हो जाए या ऐसे फीलिंग होती तो मैं वो ले लेता था, अदरवाइज़ मैंने कोई मेडिसिन नहीं ली। जस्ट एक्सरसाइज से ही आपसे जो करवा रहे हैं उसी से मैं रिलैक्स। पेन जो है राइट नी में आ रही, लेफ्ट नी में आ रही? जी राइट। ढीला। कंधे बिल्कुल रिलैक्स्ड। लंबा सांस बाहर, लंबा सांस बाहर, लंबा सांस बाहर। बस। गर्दन बिल्कुल रिलैक्स्ड, बिल्कुल चेहरा ढीला, बिल्कुल रिलैक्स्ड। ढीला। दर्द आपकी तो माशाल्लाह से कम है, लेकिन ये वाले मसल्स अभी भी हमारे वीक हैं, तो इसलिए आपने उधर जाके भी अपनी एक्सरसाइजेज नहीं छोड़नी। लंबा सांस बाहर, अल्लाह। फिर से दूसरी तरफ, फिर से सीधे लेटेंगे,
बिल्कुल ढीला। लास्ट गर्दन ढीली, बिल्कुल रिलैक्स्ड। लंबा सांस बाहर, बस लास्ट। बिल्कुल ढीला घुटना। उधर जिम वगैरह कर सकते हैं आपके? नहीं, वैसे आपको जिम की ज़रूरत है, आपकी मसल वेस्टिंग हो रही है ना बेसिकली। आपके थाई ये कमज़ोर है, ये थोड़ी सी मजबूत है। एक तो वो डिस्क बल्ज था उसकी वजह से भी है, नर्व कंप्रेशन है, लेकिन अब कंप्रेशन थोड़ा कम हुआ है, तो इसलिए मसल की स्ट्रेंथनिंग बड़ी ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए जिम वगैरह आप करें। यानी कि आप अपने साइज़ को मेजर कर लेना, बाजू का साइज़ बड़ा है, थाई का साइज़ छोटा है। तो ये शुगर भी अपने कंट्रोल में रखें ताकि मैं स्टार्ट करने लगा था तो हिंदुस्तान में डायबिटीज बेटे के साथ ही कर देता था। मैंने जिम अड़ोमी बना के दिया था। अच्छा, तो फिर डॉक्टर कह रहे हैं नहीं आप नहीं करें, आप डायबिटीज़ की वजह से आप वैसे वेट लिफ्टिंग हैवी वेट लिफ्टिंग ना करें, लेकिन मसल्स को हम यूज़ नहीं ना करेंगे। एक हम बोलते हैं इफ़ वी आर नॉट यूजिंग इट देन वी आर लूजिंग इट। मसल को हम यूज़ नहीं करेंगे, मसल ने कमज़ोर होना ही होगा। तो इसलिए शुगर की तो दवाई एक्सरसाइज है। अब वसीम अकरम अपनी पीक में उसको डायबिटीज़ थी, तो अगले ने मैनेज किया और उसी के साथ खेला। थोड़ा सा नीचे हो जाएंगे और मेरी तरफ करवट ले लेंगे। अगर एक्सरसाइज से नुकसान होता हो तो वो एलीट लेवल का प्लेयर है वसीम अकरम। शुगर में बेहतरीन है एक्सरसाइजेस। कमर ढीली, पेट बिल्कुल नरम। कंधा ढीला, लंबा सांस बाहर, बस। बेटे की एज कितनी है आपकी? 15 है। कमर ढीली, पेट बिल्कुल नरम। ये बाजू ढीला ढीला ढीला, इधर लंबा सांस बाहर, बस। अब ज़रा बैठिए आराम से। सर नीचे, गर्दन एक तरफ, पूरा नीचे, कंधा ढीला, ऊपर देखेंगे, सर नीचे, गर्दन एक तरफ, ऊपर देखेंगे, ऊपर ऊपर ऊपर। जी जनाब, जवान हुए कि नहीं हुए भी? अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसे है कि आप ना जिम शुरू कर दें,
हैवी लिफ्टिंग ना करें, लाइट से लिफ्टिंग करें, कुछ भी नहीं होगा। ठीक है। यानी कि जिम के अंदर वो वाली एक्सरसाइज जिसमें आपके रीढ़ की हड्डी पर डायरेक्ट कंप्रेशन है, मतलब वज़न रख के जो स्क्वाट्स लगाते हैं वो नहीं लगानी। वो नहीं है। उसके बाद आपने डेड लिफ्ट नहीं लगानी, नीचे से ऐसे वज़न ऐसे उठाना, ठीक है। वो नहीं लगानी। और शोल्डर प्रेस नहीं करनी, राड इधर रख के ऊपर नहीं उठाना। लेकिन जो अपनी तरफ करने वाली वर्जिश है वो खींच सकते हैं, बाइसेप करें, ट्राइसेप करें, बगैर वेट के स्क्वाट्स करें, बहुत ज़बरदस्त है आपके लिए। अभी आप यंग हैं, एक्सरसाइजेस करें, आपको बड़ा फ़ायदा है उसका। ठीक होगा ना? ठीक है आसिफ साहब, बहुत शुक्रिया। बेस्ट ऑफ लक। इंशाल्लाह मुलाकात होती है जी आपसे।